हाँ जी भैया। अरे भैया फोन रिपेयर कराना था। भैया इसमें रिपेयर क्या करना है? डिस्प्ले डाल दो, फोल्डर डाल दो, मेमोरी कार्ड डाल दो, ई सिम डाल दो, नैनो सिम डाल दो, 4K में देख दो और मुट्ठी चिप और मुट्ठी टेक्नोलॉजी और वो भी डाल दो। तो कल ना फोन चोरी हो गया था तो खाली मेरे हाथ में कवर रह गया। अगर हो सके तो इसी को रिपेयर कर दो। जो खर्चा लगेगा 200-300 रुपए ले लेना।